वेलकम बैक फ्रेंड्स टू द जीएस प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम लोग देख रहे हैं वर्ष 2017 और 2018 के बीच 30 महत्वपूर्ण पुस्तकें जो हाल ही में लिखी गई हैं और प्रसिद्ध लेखकों के द्वारा लिखी गई हैं, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो इन महत्वपूर्ण चर्चित पुस्तकों को आप जरूर देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल पर इस तरह के रेड बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं चर्चित पुस्तकें। तो दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन है। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए, जिससे कि आपको सभी प्रश्न पता चल जाएं। तो पहला है आपका एग्जाम वॉरियर्स। दोस्तों एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। दोस्तों एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के अंतर्गत उन्होंने परीक्षा में तनाव से दूर करने के तरीकों का वर्णन किया है। दोस्तों भारत में लाखों विद्यार्थी प्रतिवर्ष परीक्षा देते हैं, उनमें काफ़ी तनावग्रस्त हो जाती हैं और विभिन्न घटनाओं को घटित करते हैं। तो उसकी वजह से एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक की रचना की गई है। ठीक है, तनाव को दूर करने के लिए, परीक्षा में तनाव को दूर करने के लिए। नेक्स्ट है आपका स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर। दोस्तों ये जो पुस्तक है वो भारत के पूर्व वित्त मंत्री और कांग्रेसी नेता पी चिदम्बरम ने लिखी है। दोस्तों स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर के अंतर्गत उन्होंने जो बीजेपी की तरफ से लोकसभा और विधानसभा के जो चुनाव हैं वो एक साथ होने की बात कही गई थी, उसको उन्होंने एक जुमला बताया है। ठीक है, उसी के खिलाफ ये किताब लिखी गई है, स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं द कोएलिशन ईयर्स 1996 टू 2012। दोस्तों ये जो पुस्तक है भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी ने लिखी है। और द कोएलिशन ईयर्स 1996 टू 2012 में उन्होंने अपने राजनीतिक करियर के बारे में लिखा है, जो कि उनका 1996 से 2012 के बीच जो भी उनकी राजनीतिक घटनाएं हुई हैं वो उन्होंने इस पुस्तक में लिखी हैं। दोस्तों आज की अपनी चौथी पुस्तक है आज़ाद बचपन की ओर। दोस्तों ये जो पुस्तक है वो लिखी कैलाश सत्यार्थी जी ने। दोस्तों आज़ाद बचपन की जो और ये पुस्तक है, इसमें बच्चों का बचपन सभी बंधनों से मुक्त होना चाहिए, इस बारे में उन्होंने बात की है। दोस्तों कैलाश सत्यार्थी वर्ष 2014 में भारत की तरफ से उन्हें शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, मलाला यूसुफजई पाकिस्तान के साथ। ठीक है, और ये बचपन बचाओ आंदोलन के भी संस्थापक हैं कैलाश सत्यार्थी। दोस्तों कैलाश सत्यार्थी ने कौन सी पुस्तक लिखी है? आज़ाद बचपन की ओर। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैलाश सत्यार्थी भारत के बहुत ही प्रसिद्ध और बड़े बाल अधिकारों के संरक्षक रहे हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दिल्ली मेरी दिल्ली बिफोर एंड आफ्टर 1998, यानी कि दिल्ली मेरी दिल्ली 1998 से पहले और उसके बाद की। तो दोस्तों ये जो पुस्तक है वो लिखी है शीला दीक्षित ने, जो कि वयोवृद्ध कांग्रेसी नेता रही हैं। दोस्तों उन्होंने इस पुस्तक में दिल्ली के बारे में, जब तक उन्होंने राज्य किया था, जब वहाँ की वो मुख्यमंत्री रही थी, उनके बारे में पूरा वर्णन उन्होंने इस पुस्तक में किया है। दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इसमें वही पुस्तकें मैंने शामिल की हैं जो वर्ष 2017 और 18 के दौरान लिखी गई हैं और आगे आने वाली एग्जाम में करंट अफेयर्स के रूप में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट आपका है द वॉल। द वॉल मीन्स एक दीवार। दोस्तों इस पुस्तक के लेखक है हिमांशु, और हिमांशु नामक पर्सन्स ने ये पुस्तक लिखी है। और ये पुस्तक द वॉल राहुल द्रविड़ के बारे में लिखी गई है, भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और बहुत ही बड़े टेस्ट क्रिकेटर राहुल द्रविड़ के बारे में ये पुस्तक लिखी गई है, उनके करियर के बारे में लिखी गई है। नेक्स्ट आपका है कलेक्टिव चॉइस एंड सोशल वेलफेयर। दोस्तों ये जो पुस्तक है वो अमर्त्य सेन ने लिखी है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अमर्त्य सेन को सन 1998 में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, और वे भारतीय अर्थव्यवस्था के सामाजिक पहलू पर इस पुस्तक में चर्चा उन्होंने इसमें की है। ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था के सामाजिक पहलू पर उन्होंने इस पुस्तक में जो है चर्चा की है। तो दोस्तों अगला आपका है इंडिया प्रायोरिटीज फॉर द फ्यूचर। दोस्तों ये जो पुस्तक है भारत के पूर्व गवर्नर आरबीआई के गवर्नर रहे हैं, उन्होंने ये पुस्तक ली है बिमल जालान ने। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा बिमल जालान ने भारत के जो भविष्य में क्या प्राथमिकताएं होने चाहिए वो सब इस पर उन्होंने इस पुस्तक में चर्चा की है। और बिमल जालान आरबीआई के 20वें गवर्नर रहे हैं। ठीक है, 20वें गवर्नर रहे हैं और उनका कार्यकाल सन 1997 से 2003 के बीच रहा। नेक्स्ट आपको देखिए हाउ टू गेट रिच, यानी कि कैसे धनवान बना जाए। दोस्तों इस पुस्तक के लेखक वर्तमान में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं और उन्होंने इसी बारे में बात की है। नेक्स्ट है आपका बेस्ट थिंग्स अबाउट यूएस डू। दोस्तों इस पुस्तक के लेखक अनुपम खेर हैं, और अनुपम खेर वर्तमान में फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के वर्तमान में चेयरमैन हैं। नेक्स्ट आपका है इंदिरा गांधी ए लाइफ इन नेचर। दोस्तों इंदिरा गांधी के जीवन के बारे में लिखी गई पुस्तक है और कांग्रेसी नेता जयराम रमेश ने इसको लिखा है। नेक्स्ट आपका देखिए चराइवेति चराइवेति
ये जो पुस्तक है भारत उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक ने हाल ही में लिखी है। दोस्तों चरैवेति जो पुस्तक है इसके बारे में बताया गया है कि व्यक्ति को निरंतर जीवन में कर्म करते रहना चाहिए और जीवन में तभी सफलता मिलती है। तो इन सब चीज़ों के बारे में चरैवेति पुस्तक लिखी गई है। दोस्तों आप देख रहे होंगे कि ये जितनी भी पुस्तकें हैं वो ऐसे व्यक्तियों के द्वारा लिखी गई हैं जिन्हें आप किसी न किसी तरीके से जानते हैं और बहुत ही चर्चित एवं प्रसिद्ध व्यक्तियों के द्वारा लिखी गई हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती हैं आगे आने वाली एग्जाम के लिए। नेक्स्ट आपका है द मॉन्क हु बिकम चीफ मिनिस्टर। इसका हिंदी पूरा हुआ कि वह ऐसा साधु जो चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री बना। तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक है शांतनु गुप्ता। दोस्तों शांतनु गुप्ता ने ये जो पुस्तक है वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जीवन शैली के ऊपर, उनके जीवन के बारे में उन्होंने ये पुस्तक लिखी है। ठीक है, तो 13वें क्वेश्चन का आंसर है शांतनु गुप्ता। ठीक, नेक्स्ट आपका है द मिनिस्ट्री ऑफ अटमोस्ट हैप्पीनेस। दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं अरुंधति राय। आगे देखिए आई डू व्हाट आई डू ऑन रिफॉर्म्स, मतलब सुधार के क्षेत्र में मैं क्या करना चाहिए हमको। तो इस सब चीज़ की जो बात है वो रघुराम राजन जी जो भारत के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, भारत के 23वें गवर्नर रहे हैं और उन्होंने ये पुस्तक लिखी है। दोस्तों ये जो है IMF विश्व मुद्रा कोष में भी मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में इन्होंने काम किया है। तो दोस्तों ये पुस्तक किसने लिखी? रघुराम राजन ने। नेक्स्ट है आपका फियरलेस इन अपोजिशन। दोस्तों यानी कि विपक्ष में रहना बहुत ही निडरता के साथ, ये पुस्तक भी कांग्रेसी नेता और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने लिखी है। नेक्स्ट आपका इम्परफेक्ट अपूर्ण। दोस्तों ये पुस्तक संजय मांजरेकर ने लिखी है। ठीक है, ये क्रिकेटर रहे हैं भारत के पहले। आगे देखिए हेमा मालिनी बियॉन्ड द ड्रीम गर्ल्स, राजकमल मुखर्जी ने लिखी है। दोस्तों उन्होंने हेमा मालिनी के जीवन वृत्त के बारे में यहाँ पर चर्चा की है इस पुस्तक में कि वो ड्रीम गर्ल के अलावा भी बहुत ही बड़ा व्यक्तित्व है हेमा मालिनी, इसके बारे में उन्होंने बात की है। नेक्स्ट देखिए स्क्वायरिंग द सर्कल, महात्मा गांधी एंड द जूइश नेशनल पुस्तक। दोस्तों महात्मा गांधी के जीवन के बारे में लिखी गई पुस्तक के लेखक PR कुमारस्वामी है। ठीक है, गांधी जी के बारे में ये बात लिखी गई है। नेक्स्ट आपका है द गोल्डन हाउस, ये देखिए सलमान रश्दी ने इनको लिखा है। नेक्स्ट आपका है व्हाट हैपेंड, ये हिलेरी क्लिंटन ने लिखा है जो कि अमेरिका में पिछले चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार थी। आगे देखिए ब्लैक मनी एंड टैक्स हेवेंस, इस पुस्तक के लेखक R वैद्यनाथन है और इसमें काले धन के बारे में चर्चा की गई है। नेक्स्ट आपका है सिक्योरिंग इंडिया द मोदी वे, यानी मोदी के तरीके से इंडिया को कैसे सिक्योर किया जाएगा, तो इस चीज़ के बारे में नितिन गोखले ने ये पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट आपका है मन की बात ए सोशल रिवोल्यूशन रेडियो। दोस्तों प्रधानमंत्री जी का जो कार्यक्रम होता है मन की बात रेडियो पर, तो उसके बारे में बात ये पुस्तक लिखी गई है जो कि राजेश जैन ने लिखी है। नेक्स्ट आपका है गवर्नमेंट टू टाइकॉन द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ बाबा रामदेव। दोस्तों रामदेव बाबा के बारे में ये पुस्तक लिखी गई है प्रियंका पाठक के द्वारा। नेक्स्ट आपका है ताजमहल द ट्रू स्टोरी। दोस्तों ताजमहल के बारे में लिखी गई पुस्तक के लेखक पुरुषोत्तम नागेश ओक हैं, इन्होंने हाल ही में ये पुस्तक लिखी है। और नेक्स्ट है रानी पद्मिनी चित्तौड़ का प्रथम जौहर। दोस्तों हाल ही में अब एक मूवी आपने देखी हुई पद्मावती मूवी जो कि बहुत ही विवाद में रही, तो उसके बारे में ये पुस्तक लिखी गई है ब्रजेंद्र कुमार सिंघल के द्वारा। नेक्स्ट आपका है चाइना इंडिया वॉर कोएलिशन कोर्स ऑफ द रूम ऑफ द वर्ल्ड। दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं बर्टन लिटनर। ठीक है, बर्टन लिटनर। नेक्स्ट आपका है 29वां हाउ इंडिया सीज द वर्ल्ड कौटिल्य टू 21st सेंचुरी। ठीक है, तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं श्याम सरन। और अंतिम 30वीं पुस्तक है आडवाणी के साथ 32 साल, यानी कि भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी के साथ जीवन वृत्त और उनके राजनीतिक अनुभवों के बारे में ये पुस्तक लिखी गई है विशंबर श्रीवास्तव के द्वारा। तो दोस्तों ये रही आपकी 30 महत्वपूर्ण पुस्तकें जो कि वर्ष 2017-18 के दौरान लिखी गई हैं और बहुत ही सिलेक्टेड यहाँ पर हैं क्वेश्चन सभी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर आप इस वीडियो की PDF लिंक को भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर PDF लिंक पर क्लिक करके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आप सुबह डेली करंट अफेयर तो पढ़ते ही हैं, साथ ही साथ शाम टाइम को भी मैं एक वीडियो डालता हूं, उसको भी आप प्लीज़ जरूर देखा करें, जैसे कि उदाहरण के लिए यही वीडियो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।